हेलो दोस्तों, ये है डेल का कीबोर्ड जो मैंने मंगवाया अभी फ़्लिपकार्ट से। और फ़्लिपकार्ट से मंगवाने के बाद अभी मैं ओपन बॉक्स डिलीवरी थी तो थैली उसकी वहीं पे रह गई। और इसके बाद मैंने अभी इसको ओपन करना है। मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए, ये है डेल का कीबोर्ड, जिसके अंदर डेल का है कीबोर्ड। शानदार कंपनी है। कंपनी का नाम सुनते ही आपको पता चल गया होगा कि ये कंपनी बहुत अच्छी है। इसको खोल के दिखाता हूँ मैं आपको कैसा है ये कीबोर्ड। फिर हम आपको ये बताएंगे कि इसका एक्सपीरियंस कैसा है, इसका सब कुछ हम बताएंगे आपको। देखो, डबल पन्नी में पैक आता है ये। इसमें ये कीबोर्ड है और एक है डॉक्यूमेंट्री, जिसको साइड में रखते हैं हम। और जिसके लिए हम वीडियो बना रहे हैं वो मेन चीज़ तो ये है, ये डेल का कीबोर्ड। जिसका हम पैसा देंगे वो चीज़ तो ये है, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है। और इसका अभी में हमने टेस्ट भी किया तो हमें बहुत कंफर्ट लगा इसमें। और इसके तरफ से हमें बहुत अच्छी कंपनी लगी और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है इसका। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और इसको ख़रीदना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है, चेक कर लीजिए जाके।